हेलो एवरीवन मेरा नाम प्रिया है ये ऐसे ही एक बार मैं गई थी बैठक तो कौन कौन गोवा गया है बीच में घूमने कोई गया है अभी तक शाम का ये टाइम बहुत प्यारा होता है ना वहाँ पे स्पेशली सनसेट आया है याद आ गई तो उसी सनसेट में मैं बैठी हुई थी मैं ऐसी इन्जॉय कर रही थी मोमेंट मैं बाय द वे बहुत सोलो ट्रिप करती हूँ आई एम लवर ऑफ सोलो ट्रिप मुझे सोलो ट्रिप करना बहुत पसंद है सीरियसली सो so, मैं गोया गई थी एंड मैं ऐसी शाम के बीच में बैठी हुई थी वहाँ पर मैंने एक छोटे से बच्चे को देखा एक्चुअली वेवस आई तो उसके साथ वेव्स के साथ कुछ मछलियाँ भी आगे आ गई वो ना सी शोर पे साइड में बीच में वहाँ पे कुछ मछलियाँ थी और वो वापस से वेव चली गई लेकिन मछलियाँ वहीं हो गई ठीक है तो मैंने एक छोटे से बच्चे को देखा वो प्यार से उन मछली जो आ गई थी छोटी छोटी थी वो उनको ढकेल रहा था कि जो बच्चे कुछ जिंदा होंगी मैं उनको वापस से अंदर डाल देता हूँ तो वहीं बगल में एक अंकल थे वो आए और उन्होंने बोला कि तुम क्या कर रहे हो बोला अरे मछलियाँ जिंदा है मैं उनको पानी में डाल के उनकी मदद करना चाह रहा हूँ बोले पलट के देखो और वो उसने पलटा मैं भी पलटी देखा उस शोर में एक लाइन से मछलियां बोला कितनों को बचाओगे और वो छोटा बच्चा बोला जितने को बचा सकता तो बचा ही सकता हो ना मेहनत करूंगा आज करूँगा कल करूँ थोड़ा तो कर ही लगता हूं और जब उसने जाते जब इतना बोला दो मछलियाँ मतलब दो, दो तीन मछलियां दो तीन मिनट के बाद एक और लहर आई और जो बची बुची मछियाँ थी वो अपनी आप ही चली गई तो ये क्या होता है ये इसके दायरे में आपसे यही कहना चाहती हूँ हमें मंजिल मिले ना मिले अभी नहीं मिले बाद में मिले कभी और मिले लेकिन एक ऐसा वक्त आता है ना मिल ही जाती है तो इसी के दौर पे मैंने एक कविता लिखी थी मेरा कविता का टाइटल है मुमकिन है कि तुम हार जाओगे मुमकिन है कि तुम हार जाओगे टूट तुम सैकड़ों बार जाओगे एक बार फिर से सोच लो एक बार फिर से सोच लो कब तक सहारे पथवार जाओगे उठकर पुनः तू युद्ध कर उठकर पुनः तू युद्ध कर अपना वजूद सिद्ध कर एक ऐट जो अब है ठान लिया एक हट जो अब है ठान लिया एक लक्ष्य तूने मान लिया जी तुम जरूर अब की बार जाओगे मुमकिन है कि तुम हार जाओगे टूर तुम सैकड़ों बार जाओगे बुलाएंगी हर दम रुकावटे तुझे बुलाएंगी हर दम रुकावटे तुझे शहर की हजार जगमगाटे तुझे मशाल तू तु, खुद थामना मशाल को तू खुद थामना अंधेरे को कुछ मत मानना लक्ष्य जब तक इतना बड़ा लक्ष्य जब तक इतना बड़ा सामने विशाल खड़ा हिम्मत तुम कैसे फिर हार जाओगे मुमकिन है कि तुम हार जाओगे टूट तुम बार जाओगे संभव है कि तुझे कुछ भी ना मिले संभव है कि तुझे कुछ भी ना मिले ये सफर तुझे अव्यर्थ लगे तू हौसला ना हारना एक बार फिर से ललकारना तू हौसला ना, ना हारना एक बार फिर से ललकारना पीड़ा बहुत ही खास है पाने की जब कुछ आस है तुम हो पाते ये याद रखना साहब अपने साथ रखना ये अभी शुरुआत है रास्ते तुम ऐसे आगे हजार पाओगे मुमकिन है कि तुम तुम हार जाओगे जाओगे टूट सैकड़ों कमियों को तू स्वीकार कर कोशिश हजार बार कर कमियों को तू स्वीकार कर कोशिश हजार बार कर ना होगा पार दरिया सिर्फ एक ही प्रयास में ना होगा पार दरिया सिर्फ एक ही प्रयास में यूं बैठने से क्या मिला बैठा है क्यों बस आस में बैठने से क्या मिला क्यों बैठा है तो बस आस में खुद पर तू अब विश्वास कर एक बार तो प्रयास कर दरिया का वजूद क्या सागर को तू पार कर जाओगे मुमकिन है कि तुम हार जाओगे टूट तुम सैकड़ों बार जाओगे बन पार तू युद्ध कर बन पार तू अब युद्ध कर दुश्मन को अपने शब्द कर दिखा अब पराक्रम काल को भी अब मंत्र मुग्ध कर कुछ कर अलग विशेष कर साखरी शेष कर वक्त कर बर्बाद यू ही आखिर फलक पर कैसे छाओगे मुमकिन है कि तुम हार जाओगे टूट तुम सैकड़ों बार जाओगे थैंक यू